अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको लेके आया हूँ सूरत बहुत बेहतरीन। आप इनके साइज देख सकते हैं माशाल्लाह कितने अच्छे कलर रेट बहुत अच्छे हैं। इसी तरह आपको हम ग्रे भी दिखाएंगे थोड़ी देर में। आप इनके साइज देखें माशाल्लाह। ये देखिए ग्रे ये हिंदी ग्रे ये हाई ग्रेडिंग का आप देख सकते हैं। माशाल्लाह इनके साइज भी देखें आप, बहुत बेहतरीन साइज में है। मैं ये वकार आला साहब थे, हम यहाँ विजिट करने आए थे तो बहुत अच्छा लगा। मैं बहुत अच्छे तरीके से पेश आए मेरे साथ माशाल्लाह। तो हमने सोचा इनकी वीडियो बना के आप आपके लिए पेश करें और अपनी यादगार के तौर पे भी रखें। माशाल्लाह बहुत अच्छे से हैं। अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह आपको वाइट भी दिखाएंगे हम। ये देखें आप माशाल्लाह वाइट का बेहतरीन बेहतरीन साइज। ये देखिए कॉलोनी में रेट इतने अच्छे लगते हैं। अच्छी अच्छी बिल्डिंग ये बनती है इसमें कॉलोनी में। बेहतरीन चीज़ ये पूरा डाल के चलिए माशाल्लाह। कोशिश करें जावा और फिंचेस को माशाल्लाह नहीं लगाएं। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा माशाल्लाह। यहाँ देखें आप टॉप पूरे वकार वाला साहब के हैं माशाल्लाह बेहतरीन। सब में ऑलमोस्ट पेयरिंग हुई हुई है। ये देखें माशाल्लाह वकार वाला है। आला बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह। थोड़ा सा लाइटिंग का इशू होगा, आपको सुन रहा होगा क्योंकि धूप का शेडो वजह से आप देखें माशाल्लाह सभी ऑलमोस्ट पेयरिंग पे लगे हुए हैं। ऑलमोस्ट सब पेयरिंग पे हैं। अच्छा लाइटिंग का इशू होगा, इस वक्त पिछली धूप आ रही है इसकी वजह से आप देख सकते हैं। ये माशाल्लाह साइज चेक करें आप, कलर चेक करें। बेहतरीन ये अच्छा जी। अब ये देखें आप वकार आला के आला क्वालिटी में ऑलमोस्ट सब भीड़ पे लगे हुए हैं। आप इनके बच्चों को देखें कितने हेल्दी साइज हैं इनके। साइज चेक करें आप माशाल्लाह कितने बेहतरीन साइज हैं। ये इसके अच्छा जी। इसी तरह यहाँ है, यहाँ भी देखें। ये देखें बच्चे, अभी सीजन स्टार्ट हुआ है माशाल्लाह देखें बेहतरीन साइज के साथ। यहाँ भी ब्रीडिंग नहीं है माशाल्लाह।